سامنے کے ناظرین میں ہوں عمران حسن، آپ دیکھیں پروگرام اکانومی ان فوکس، اور ہمارے پروگرام میں معیشت کے حوالے سے اہم موضوعات ہمارے پروگرام کا حصہ ہوتے ہیں. آج بھی ہم معیشت سے جڑے ایک اہم موضوع پہ بات کریں گے. آپ نے مختلف نیوز پیپرز کے اندر پڑھا ہوگا، ٹی وی چینلز پہ دیکھا ہوگا، اسٹیٹ بینک کے حوالے سے جس نے سرکاری اور نجی اداروں کو چینی کرنسی میں تجارت کی اجازت دی ہے. اس سے پہلے 2012 میں کرنسی سواپ کے حوالے سے ایک اگریمنٹ ہوا تھا اور پروسیڈنگ جاری تھی مختلف مواقع کے اوپر. جب پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کے منسٹر سے یہ سوال کیا گیا کہ پاکستان اس کو کیسے دیکھ رہا ہے، تو ابھی اس کی کوئی حتمی شکل سامنے نہیں آئی تھی. لیکن ایز جسٹ اے فیو ڈیز بیک پاکستان اور چائنا نے مل کر لانگ ٹرم پلان جو سی پیک کے حوالے سے اس کو حتمی شکل دی ہے، تو اسی بات ہم نے یہ دیکھا ہے کہ آج کرنسی کے حوالے سے بھی یہ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ یوان کو ایز اے کرنسی ایکسچینج استعمال کیا جا سکے گا. روپی کے اوپر اس کا کیا امپیکٹ آئے گا؟ آن دی ادر ہینڈ پاکستان جو کہ اپنی انٹرنیشنل ٹریڈ ساری ڈالرز کے ساتھ کرتا ہے یا ایون چائنا بھی، تو یہ دونوں ممالک جن کے درمیان یقینی طور پہ فری ٹریڈ اگریمنٹ کی ایک کمپلیٹ شکل سامنے آنے کے بعد بہت میسو ولیوم آف ٹریڈ ہو سکتا ہے. کل جب ایک مہمان سے بات ہو رہی تھی، انہوں نے کہا کہ پاکستان کی موجودہ جو ایکسپورٹس ہیں اگر وہ 20-25 بلین کے بیچ ہیں تو 150 بلین تک یہ جا سکتی ہے. ہماری اکانومی کا اتنا حجم موجود ہے، لیکن وہ چونکہ نہیں ہو رہی اور اس میں سی پیک ایک بڑا وائٹل رول پلے کر سکتا ہے. تو اس کے آنے کے بعد یوان کے اندر کرنسی ایکسچینج یا ٹریڈ کی کیا امپورٹنس ہوگی، یہی ہمارے پروگرام کا موضوع ہے. اور پروگرام کے دوسرے حصے میں ایز ٹرمپ از کنٹینیوسلی ا پارٹ آف آر ڈسکشن، ٹرمپ ٹویٹ آر ا پارٹ آف آر ڈسکشن، تو اس پہ بھی ہم بات کریں گے. 225 ملین کی جو یو ایس ڈالرز کی جو ایڈ ہے پاکستان کی، اس کو روکنے کا وائٹ ہاؤس نے فیصلہ کیا، آفیشلی بھی اس کو کنفرم کیا گیا. لیکن آن دی ادر ہینڈ ایک بڑی زبردست بحث جاری ہے انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر کہ کیا واقعی امریکہ پاکستان کو اتنی امداد دے چکا ہے یا دے رہا ہے جس سے پاکستان کی اکانومی سفر کر سکتی ہے. ایز امریکن سیٹ دیٹ دے ہیو گیون آلموسٹ اراؤنڈ 30 بلین ٹو پاکستان، 30-35 بلین کا وہ کلیم کر رہے ہیں کہ ہم نے پاکستان کو دیے ہیں، جبکہ ہسٹری یہ کہتی ہے کہ اوور آل اتنے پیسے انہوں نے، اتنے ڈالرز نہیں دیے پاکستان کو. اور پاکستان یہ کہتا ہے کہ جو ڈالرز انہوں نے دیے ہیں ہم کسی بھی فورم پہ اس کا آڈٹ کروانے کے لیے تیار ہیں. وہ اس نقصان کا شاید ایک پینٹ بھی نہیں ہے جتنا نقصان پاکستان نے برداشت کیا ان ٹرمز آف ہمارے انفراسٹرکچر کی جو تباہی ہوئی ہے. 100 بلین، مور دین 100 بلین پاکستان کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان کا نقصان ہوا ہے. اس کے علاوہ 70-80,000 پاکستان کے سویلینس اور فوجی آفیسرز اور سپاہی مارے گئے ہیں، ساری صورتحال کے اندر شہید ہوئے ہیں. تو پاکستان کا نقصان یقینی طور پہ اس کلیم سے کہیں زیادہ جو امریکہ کر رہا ہے. یہی ہمارا ٹاپک ہے، اسی پہ بات کریں گے. ونس اگین پٹن پینل میرے ساتھ موجود ہے تارک آپ کا کرا دوں، حامد حسین قریشی صاحب، امپورٹ ایکسپورٹ ان کا تعلق ہے اور خاص طور پہ انٹرنیشنل ٹریڈ کے حوالے سے میں ان کی ایکسپرٹ اوپینین لیا کرتا ہوں. یہ کیسے دیکھ رہے ہیں ساری صورتحال میں اور کیا مواقع ہیں ان کے لیے، ان کی ہم بات کریں گے. تھینک یو ویری مچ حامد صاحب، آپ کے شیشہ آپ نے ہمیں وقت دیا. ہمارے ساتھ فیصل ماسپر صاحب ہے، سی او لینڈ مارک انویسٹمنٹ ہے اور بینکنگ سیکٹر سے متعلق رہے ہیں، بینکنگ کے اوپر نگاہ رکھتے ہیں. کرنسی ایکسچینج کو لے کر ان کا کیا ایکسپیرینس ہے، ہم فیصل مانتا صاحب سے سوال سے بھی بات کریں گے. سر تھینک یو ویری مچ، آپ بھی تشریف لائے. اور ڈاکٹر بلال احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں، ایز یوزل آتے ہیں ہمارے پروگرام میں، اکانومی کے حوالے سے ایکسپرٹ اوپینین ان کی لیں گے اور خاص طور پہ انٹرنیشنل اکانومی پاکستان کہاں سٹینڈ کرتا ہے وین اٹ کمز ٹو یوان، تو کس حد تک پاورفل کرنسی ہو سکتی ہے یہ، کیا پاکستان کا روپی جو ویسے بڑا ولنریبل ہے اس کو کوئی خطرات لاحق تو نہیں ہوں گے، اور ٹرمز آف ایکسچینج کیا ہوں گی ہم اگر کرنے جا رہے ہیں، پھر جو کمرشل بینکس کے لیے مختلف شرائط ہیں اسٹیٹ بینک کی، سینٹرل بینک کی، یا پھر جو چائنیز کمرشل بینکس کے لیے ہیں ان کو ہم کس طرح سے ڈیفائن کریں گے، اپنی اکانومی کو انٹیکٹ کیسے رکھ سکتے ہیں، کسی بھی ایک غیر معمولی ان فلو کا اگر میں ورڈ یوز کروں تو غلط نہیں ہوگا، کیسے ہم کر سکتے ہیں. بلال صاحب یہ سارے مشکل سوال میں آپ سے پوچھوں گا آج. تھینک یو ویری مچ فور بینگ ہیئر. آپ ہی سے میں اسٹارٹ کر لیتا ہوں، سب سے پہلے تو یہ فیصلہ کیسا ہے، اس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیے کچھ اس کے دو پہلو ہیں، اگر اس کو سی پیک کے کانٹیکٹ میں دیکھیں اور چائنا کا جو ایگریمنٹ ہے ایف ٹی اے اس کے کانٹیکٹ میں دیکھیں تو یہ ایک پازیٹو انیشیٹو کہلائے گا، ٹھیک ہے. لیکن ڈالر ورسز یوان ورسز ایل ٹی آر کی پالیٹکس کے اس میں دیکھیں تو جو اس کے اوپر پریشر بلڈ اپ ہو جائے گا پی ٹی آر کے اوپر، وہ کس کانٹیکٹ میں کہ پاکستان کے دو ریجن بن جائیں گے، ایک ریجن ہو جائے گا یوان ریجن، دوسرا ہو جائے گا ریسٹ آف یوان ریجن. جو ریسٹ آف یوان ریجن ہے وہ اسٹیگنیٹ نہیں رہے گا، آپ میری بات سمجھ رہے ہیں، وہ ایسا نہیں ہوگا کہ وہ ایک اسپیس میں خالی جگہ پہ کھڑا ہوا ہے، بلکہ اس کے اوپر بھی پریشر بلڈ اپ ہو جائے گا. 17 بلین ڈالر کی ہماری امپورٹس ہوتی ہیں چائنا سے، تو اگر وہ یوان کے ساتھ ایڈجسٹ بنیں گے تو جو پریشر آف ڈالر کے جو ایکسچینج پریشر ہوتے ہیں یا جو والیٹیلٹی ہے جو پاکستانی اکانومی بیئر کرتی رہتی ہے، جو کئی ملین ڈالر کا جو ہمیں لاس ہو جاتا ہے سالانہ، ہم وہ کمپنسیٹ کرنے کے قابل ہوں گے، بارے ہماری یہ سیونگ ہو رہی ہوں گے. کرنسی ایکسپرٹ کا آپ نے ذکر کیا، 1.5 بلین ڈالر کی کرنسی ایکسچینج ہو چکی ہوگی. اب چائنا نے فائنینشیل مارکیٹ کے اندر بھی اپنا ڈپازٹ ڈالا ہوا ہے، وہ سارا یو ایس ڈی میں پڑا ہوا ہے، وہ کنورٹ ہوتا ہے جب یوان کے اندر. ظاہر ہے پہلا اسٹیپ آپ نے یہ اچیو کیا، سیکنڈ اسٹیپ کے اندر آپ
जो फाइनेंशियल मार्केट है पाकिस्तान की, उसमें जो रखा हुआ पैसा है जो यूएसडी के अंदर है, वो जब चेंज करेंगे आप तो हमारे फाइनेंशियल मार्केट के ऊपर इसका इम्पैक्ट पड़ेगा। ये इतना आसान नहीं है कि अच्छा एक कंपनी इम्पैक्ट पड़ेगा फाइनेंशियल, नेगेटिव भी पड़ता है, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि ये फैसला तमाम जो फाइनेंशियल मार्केट के स्टेक होल्डर्स है उनको एतमाद में लेके किया गया। इसके बावजूद भी देखिए आप शिफ्ट हो रहे हैं, यू आर शिफ्टिंग फ्रॉम वन पोल टू अनदर पोल, बट इट्स नॉट अ जिसे कहना चाहिए कि कोई 360 शिफ्ट थोड़ी है या मुकम्मल तौर पर कोई शिफ्ट थोड़ी है। स्टेट बैंक इट इज जस्ट अबाउट वन कंट्री जिसके साथ हम ट्रेड करें, इट्स नॉट अबाउट, लेकिन पाकिस्तान के लिए जो वन कंट्री का मतलब है वो इसको एफडीए के कॉन्टेक्ट में भी आप देखें, पाकिस्तान की जो फॉरन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है $2 बिलियन के आसपास होनी चाहिए जिसमें 1.2 बिलियन सिर्फ चाइना का है, अब बाकी रेस्ट ऑफ वर्ल्ड का। इसका मतलब है कि हमारे पास जो दीगर मुल्कों से आने वाला जो पैसा होगा वो डॉलर में होगा, उसके ऊपर इम्पैक्ट के ऊपर आपको नजरसानी करने की जरूरत पड़ जाएगी। अब इतना आसान नहीं है कि आप एक शिफ्ट से दूसरे शिफ्ट पर जाएं उसका पॉलिटिकल इम्पैक्ट जो थ्रेट्स हैं वो पैदा ना हो। अच्छा अब ये इस वक्त करना चाहिए था अगर तो हमारी स्टेट ये सोचती है या हमारी स्टेट ने ये प्लान किया कि क्योंकि अभी डोनाल्ड ट्रंप ने $33 बिलियन की हमें ट्रेड दी है केवल ये इश्यूज हैं और हम जल्दी के अंदर ये फैसला कर बैठे, तो मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा डिले मुझे नहीं लगता है जल्दी नहीं हुआ, इससे पहले जो कि निगोशिएशन तो काफी अच्छे से चलती थी। बस थोड़ा सा डॉक्टर साहब आप ये बताइए, एक तो ये कि जैसे कि उन्होंने कहा कि प्रेशर बिल्डता हो, लेकिन बड़ी हैरान कन बात थी कि पहले जब डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से कोई धमकी या व्हाइट हाउस की तरफ से आती थी हमारी स्टॉक एक्सचेंज डिक्लाइन करती थी, इस तरफ स्टॉक एक्सचेंज तेज हो गई हमारी, दैट वाज सॉर्ट ऑफ अनयूजुअल। तो इससे हमें एक मेरे जैसे इकोनॉमी के स्टूडेंट को यह भी पता लगता है कि शायद आने वाले वक्त में जब हम अपने प्रोसेसेस को मजीद सिस्टमैटिक तरीके से चाइना के साथ आगे लेकर चल रहे हैं तो वो शायद हमारी इकोनॉमी को हमारी मार्केट को ओवरऑल बूस्ट देगा, ना कि क्योंकि अमेरिका के ऊपर रिलाय करना हम कम करें जिसका हमें नुकसान हुआ है, हमने जंग में नुकसान से ज्यादा उठाया है। तो आपको लगता है कि फैसला वुड बी राइट डिसीजन इन फ्यूचर? एंड बिलाल साहब की पहले थोड़ा सा अपडेट करूंगा, देखें एक तो डॉलर के अलावा हमारे पास दो और नॉस्ट्रोज भी हैं विच इज यूरो एंड येन, तो वो भी हमारे साथ पैरेलल में चलते हैं, और अब जब चाइनीज जब चाइनीज युआन भी आ जाएगा तो दैट विल आल्सो बी इन पैरेलल, इट विल नॉट बी दिस और दैट, इट विल बी अ कॉम्बिनेशन, तो एक पैरेलल में एक सिस्टम चलेगा। आई थिंक इट इज वेरी गुड फॉर पाकिस्तान, आई थिंक देर इज अ सॉवर्न एंगल टू इट, देर इज अ कमर्शियल एंगल ऑब्वियसली जो सीपेक का है, ट्रेड का है, बट देर इज अ वेरी स्ट्रांग सॉवर्न एंगल और अ वेरी प्रैक्टिकल एंगल टू इट। द सॉवर्न एंगल इज ऑब्वियसली वी टेलिंग एवरीबडी दैट इधर हम लोग एट सम पॉइंट ब्लैकमेल नहीं होंगे, प्रैक्टिकल एंगल ये है कि जो आपकी जो एसेंशियल कमोडिटीज है वो कभी भी किसी भी अगर आपको एम्बार्गोस लगा दिए या कुछ एसेंशियल कमोडिटीज आपकी नहीं रुकेंगी, सो आई थिंक यू हैव टू टेक इट इनटू द नॉट ओनली द कमर्शियल कॉन्टेक्स्ट बट देयर इज अ सॉवरेन एंड अ प्रैक्टिकल कॉन्टेक्स्ट इनटू दिस होल थिंग। एंड कमिंग बैक टू व्हाट जो हमारा एक ऑब्जर्वेशन है, आई थिंक यस देयर हैज बीन शिफ्ट इन द ट्रेड बैलेंस बिटवीन द यूएस एंड द नॉन यूएस ट्रेडिंग पार्टनर्स। आई थिंक हमारा जो पीक था वो मे बी 2014 में हमारा एक्सपोर्ट टू अमेरिका वाज अराउंड 22 बिलियन, नाउ इट्स स्लाइटली लेस इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज, बट हमारी नॉट 22 बिलियन, 2.2 बिलियन, एंड इट हैज कम डाउन टू स्लाइटली इन परसेंटेज टर्म्स इट्स मोर यू नो रियलिस्टिक। हम लोग 22 बिलियन में बर्न कंट्री, यस यस, आई मीन बट देयर आर कंट्रीज लाइक वी सी वियतनाम एंड यूएसए ऑफ कोर्स, या एंड एक्चुअली दैट्स व्हाट वी शुड फर्स्ट हैव द 25 बिलियन ट्रेड। अच्छा वो जो टेक्निकल एस्पेक्ट की तरफ आप इशारा करें, मेरा बात कंसर्न करेंसी मार्केट को लेकर है, और डॉक्टर सेठ की उसका एक इम्पैक्ट आ सकता है आपका, वो जो एक खला पैदा होगा उसको आप कैसे फिल करेंगे अगर आप यूआन की तरफ जा रहे हैं, तो व्हाट्स योर टेक ऑन इट? अच्छा सो बेसिकली देखिए देयर आर टू पार्ट्स ऑफ दिस होल एंटायर डिसीजन, एक तो ये है कि आपने रेगुलेटरी रिजीम को कंप्लायंट कर दिया, आपने सब बैंक्स को बोला कि आप नॉस्ट्रोज रख सकते हैं, आप इम्पोर्ट्स और एक्सपोर्ट्स को फैसिलिटेट कर सकते हैं, बट वी हैव अ ट्रेड डेफिसिट विद चाइना विद गुड्स, सो बेसिकली हम लोग चाइनीज गुड्स ज्यादा मंगवाते हैं हम एक्सपोर्ट। नाज़रीन अहम खबर से आपको आगाह करें, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने शुमाली वजीरिस्तान का दौरा किया है जहां उन्हें जीओसी वीरान शाह सिक्योरिटी के सूरतेहाल के हवाले से ब्रीफ किया गया है। इसी हवाले से मजीद तफसील जानते बीबीसी न्यूज के नुमाइंदे आसिम रिजवान से।
مزید تفصیل جانتے ہیں عاصم رضوان سے. عاصم, اس دورے کی کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی, ہماری چیف آف رجسٹر جنرل قمر جاوید باجوہ نے آج شمالی وزیرستان کا دورہ کیا ہے, اور آرمی چیف نے میران شاہ جو کہ شمالی وزیرستان کا ہیڈ کوارٹر ہے, ایجنسی کے ہیڈ کوارٹر ہے, وہاں پر انہوں نے یادگار شہدا جو ہے اس کے اوپر پھولوں کی چادر بھی چڑھائی, اور آرمی چیف کو جو نارتھ وزیرستان ایجنسی ہے وہاں کی سیکورٹی کی صورتحال جو ہے اس کے حوالے سے بریف کیا گیا. اس کے علاوہ جو عارضی طور پر لوگ اپنے علاقے چھوڑ کر گئے تھے, جو ٹیمپرری ڈسپلیس پیپل تھے, ان کے حوالے سے بھی آرمی چیف کو آگاہ کیا گیا, ان کی ریہیبلیٹیشن کے حوالے سے آرمی چیف کو آگاہ کیا گیا. اس کے علاوہ جو سماجی اور معاشی اکنامک ڈیولپمنٹ کے لیے, اپلفٹ کے لیے, وہاں کے علاقے کی عوام کے لیے جو پروجیکٹس سربراہی میں چل رہے ہیں ان کے حوالے سے بھی آرمی چیف کو بریف کیا گیا, اور آرمی چیف کو جو مکمل بریفنگ جنرل آفیسر کمانڈنگ نے دی. اس موقع پر جو کور کمانڈر پشاور ہیں وہ بھی وہاں پر موجود تھے. آرمی چیف نے کہا کہ وہاں بارڈر کے ساتھ جو نئے کلے تعمیر کیے جا رہے ہیں اور جو باہر لگائی جا رہی ہے اس کو بھی دیکھا, اور آرمی چیف نے اطمینان کا اظہار بھی کیا اس عمل پر کہ پاکستان کی سیکورٹی اور پاکستان کو دہشت گردی سے بچانے کے لیے جو لوگ بارڈر کراس کر کے اس طرف آتے تھے اور ہمارے علاقوں میں آ کے ایسی منفی جو ہے وہ کاروائیاں کرتے تھے, ان سے بچاؤ کے لیے جو ہم فینسنگ کر رہے ہیں اور جو بارڈر ایریا سے جو کلے تعمیر کیے جا رہے ہیں اس حوالے سے آرمی چیف نے اطمینان کا اظہار بھی کیا, اور اس پر خوشی کا اظہار بھی کیا کہ جو کام کی رفتار ہے وہ بالکل صحیح ہے, اور جو کور کمانڈر پشاور ہے لیفٹنٹ جنرل نذیر احمد بٹ وہ بھی آرمی چیف کے ہمراہ جو ہے وہ اس موقع پر موجود تھے. بہت شکریہ عاصم رضوان, آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے شمالی وزیرستان کا دورہ کیا ہے, جہاں انہیں جی او سی میران شاہ کی سیکورٹی کی صورتحال کے حوالے سے بریف کیا گیا ہے. آرمی چیف کا پاک افغان سرحد پر بار اور نئے تعمیر ہونے والے قلعے کا بھی دورہ کیا ہے, اور انہوں نے اس میں تعمیرات کے رفتار کا جو ہے اس میں اطمینان کا اظہار کیا. یہ تھی اب تک کی تازہ ترین. اکثر ہم کہتے ہیں کہ ہمیں کیش کلائنٹ چاہیے, جو پیسے کیش پہ دے, موسٹلی دے پہ نہیں آ رہا نا, دے ہیو ایکچولی فاؤنڈ اے کیش کلائنٹ. آئی ڈونٹ گو فور دا ٹیکنالوجیز آف دس اینڈ دیٹ بیکاز آئی نو دا ریئل ٹرمز آر. تو اب اس میں جب یہ کرنسی سواپ اگریمنٹ ہو گیا اور یہ شفٹ ہوگا تو یہ ہمیں دکھ تو بہت اچھا رہا ہے, لانگ ٹرم میں بہت اچھا ہوگا, لیکن اس کا نیگیٹو امپیکٹ ابھی شارٹ ٹرم میں بڑا خطرناک آنے والا ہے, کیونکہ ہماری جو اس وقت کیونکہ یہ ٹوٹل آل آف اے سڈن شفٹ کرنا ہے ہم نے ڈالر اکانمی ٹو چائنیز یعنی یوان. اب چائنیز یوان کے اوپر جب ہم جانے لگیں گے تو اس کے جو بھی نگیٹو امپیکٹس آئیں گے اس کا ابھی تھوڑا بہت اس کا ہمارے پہ, ویسے بھی ہم کوئی اتنا زیادہ وہ تو کر نہیں رہے, لیکن چائنیز کے ساتھ جانے میں ہمیں اس ریجن کے اندر ایک ایج مل جائے گا, کیونکہ ہماری اکانومی کے ساتھ میں جب ہم ٹریڈ کرنے رشین کے ساتھ جاتے ہیں تو ان کو ڈالر کا بڑا پرابلم ہوتا ہے. ابھی ہمارے ایچ بی ایل کے ساتھ تو کر رہے ہیں نا ہم اس کے ساتھ, ایک ایکسپیرینس بھی تو ہے نا, ہم نہیں ایکسپیرینس نہیں بھی دس اگریمنٹ از گوئنگ ٹو میک ان ہسٹری, اور یہ ریجن کے یہ بڑا فروٹفل ہوگا, یہ ریجن کے لیے یہ اکانومی کے لیے بہت اچھا ہوگا میں سمجھتا ہوں. ڈاکٹر ہمیں اوکے میں اس میں کنٹریبیوٹ کروں گا کہ یہ لیا جاتا ہے ڈیسیزن, لیکن میرا خیال ہے آپ نے جلدی لے لیا, اگر اسٹیٹ آف پاکستان نے لے بھی لیا ایک چھوٹا سا میتھمیٹکس وہ یہ ہے کہ چائنا اور پاکستان کا جو ٹوٹل جو ایف ٹی اے ہے وہ تقریباً $20 بلین پہ آ کے پہنچ چکا ہے, ٹھیک ہے, $60 بلین کا کیا ہے ٹھیک ہے, دونوں کو آپ ایڈ کریں گے بن گئے $80 بلین ایک رف ایسٹیمیٹ کے مطابق. اگلے سال کا بھی اس ٹائم تک ڈالیں 2018-19 کا یہ بن گئے $100 بلین $100 بلین, اور پاکستان کی ٹوٹل اکانومی کتنی ہے اس وقت $300 بلین کی, یعنی کہ آپ اپنے 1/3 اکانومی کا آپ پورشن جو ہے وہ کس کے ساتھ لنک کرنا چاہ رہے ہیں, یوان کے ساتھ. اب آپ کو یہاں پہ اسٹیٹ بینک کو پلاننگ کمیشن کو کامرس منسٹری کو اور تمام کنسرن اسٹیک ہولڈر کو یہ ڈیفائن کرنا ہوگا کہ کتنا کیپ اور کتنا لوور باؤنڈ ہے اور کتنا اپر باؤنڈ. سر وہ تو آپ کے لیے اچھا ہے نا, ڈالر آپ کے پاس ہے نہیں, ڈالر آپ کو دینے نہیں پڑیں گے. اچھا اس کا یہ بھی تو نیگیٹو امپیکٹ آ سکتا ہے. دیکھیے ہم میں کب انیشیٹو سے مخالفت میں ہوں, میرا کہنا ہے کہ اس کی اسمبلنگ کیسے کرو گے آپ, اسمبلنگ کے لیے آپ نے کیپ کون سے ڈیفائن کیے. اب میں نے آپ کو کہا کہ ون تھرڈ آف دی اکانومی سمپل میتھمیٹکس کے ساتھ اگر آپ یوان کے ساتھ لنک کرو تو 1/3 آف یوان اویلیبلٹی آپ پروڈیوس کر رہے ہو. جیسے مجھے زیادہ لگتا ہے کہ ہم اگر اس کو اس اینگل سے دیکھیں کہ ہم یوان سے اکانومی لنک نہیں کر رہے, ہم ڈالر کے شارٹ آف ڈیلنگ کر رہے ہیں.
नहीं आप किसी इसका दूसरा पहलू ये भी होगा, आप छह को नो ना कहें, छह भी कहें और नो भी कहें, दोनों एंगल आप लें। yes. आप जाएंगे इधर सर, मतलब लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है, इसका मतलब ये भी नहीं है कि मैं करेक्टिव एक्शन ना लूं। मुझे ये बताया जाए कि अगर ये इम्प्लीमेंट कर रहे हैं आप, तो आपने लोअर बाउंड और अपर बाउंड सोसाइटी के अंदर फाइनेंशियल मार्केट के अंदर चेक किया कि कौन से लोअर बाउंड होंगे, कौन से अपर बाउंड होंगे, जिनके ऊपर ये ट्रांजेक्शन होंगी और कितने अवेलेबल है, कितना अवेलेबल है और फ्यूचर में कितना हुआ। स्टेट बैंक ने एक नोटिफिकेशन जरूर निकाला है, लेकिन नोटिफिकेशन के पीछे जो एफआरओज जो बनाए जाते हैं, जो अभी वक्त लगेगा। और दूसरा आप मुझे ये बताइए, एक मिनट ये बताइए, $17 बिलियन अगर एफटीए के कॉन्टेक्स्ट में है सिर्फ इंपोर्ट बिल चाइना का, और अगले साल वो तकरीबन 19 बिलियन या 20 बिलियन पे पहुंचेगा, और बाय दी एंड ऑफ अगर यही रेट चलता रहा बाय दी एंड ऑफ 2020 ये $25 बिलियन सिर्फ चाइना का हम इंपोर्ट कर रहे होंगे। ठीक, ये सिर्फ एफटीए का कॉन्ट्रैक्ट है, तो इसका मतलब क्या है कि मुझे कंटिन्यूअसली ग्रोथ रेट चाहिए। यूएन का मतलब तो नहीं ना कि हमारी एक्सपोर्ट बढ़ी नहीं है सर, हमारा मुल्क भी बेहतरी की जानिब जा रहा है। एक एक मिनट, ये सिंपल कॉन्ट्रैक्ट है ना, कुछ इनिशिएटिव है ना सर। देखिए मैं आपको बताऊं, अभी जैसे हम ईरान के साथ में हमारे राइस की ट्रेड हो रही होती है, उसके लिए हमें बड़ी डिफिकल्टीज है। वो कहते हैं जी आप हमारे तुमन से ईरानी करेंसी से जो है वो कर लें, तो उसके ऊपर हमारे क्योंकि वो रिस्ट्रिक्शंस आ रही थी, अब वो रिस्ट्रिक्शंस नहीं होंगी। रशिया के साथ में बैंकिंग चैनल अब हमारे ओपन हो जाएंगे, चाइनीज बैंक यहां पे आ रहे हैं और वो आपको लोन की फैसिलिटी बिजनेस को देने लगे, वो युआन के अंदर देंगे, युआन के देंगे। अब युआन का जो है देखें, वो तो करेंसी का एक वैल्यू तो जो हमारी है वो तो जो डिप्रिशिएट होनी है वो हो जानी है, लेकिन हमें एक ऑप्शन मिल रहा है, ऑप्शन मिल रहा है और ये बहुत अच्छी ऑप्शन है। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं सर, आपके सामने भी क्वेश्चन रखता हूँ कि अब दोनों तरफ के बैंक और दोनों तरफ के जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, दे आर इंडिपेंडेंट कि वो ऑप्ट क्या करते हैं, किस में वो ट्रेड करना चाहते हैं। इट्स नॉट नेसेसरी, इट्स नॉट मैंडेटरी, उनका ऑप्शन है कि वो किस में ट्रेड करना चाहते हैं। प्राइवेटाइज किया जा चुका है, नहीं प्राइवेटाइज भले हो, लेकिन अब एक मेरा सवाल ये है कि अगर एक प्राइवेट फर्म है और वो जिस सतह का भी बिजनेस कर रही है, ये उसका एक एक इनिशिएटिव है कि वो किस में ट्रेड करना चाहती है, इसमें आपको नहीं लगता कि फिर सब हमने इसका स्कोप थोड़ा सा लिमिटेड कर दिया, जिसके लिए हम ये इनिशिएटिव ले रहे हैं अपने आप को सपोर्ट करने के लिए? मेरा ख्याल है कि अगर मैं ये बात करूं, जो चाइनीज कंपनी है, क्योंकि चाइनीज बहुत बड़ी प्राइवेट कंपनियों की बहुत बड़ी तादाद है, स्टेट ऑन बहुत कम है, जो कि पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्ट कर रही है, तो हमें उस एंगल से देखना पड़ेगा ना इस चीज को। आई थिंक इसका मैकेनिज्म इज इम्पोर्टेंट। अब हम लोगों ने जैसे काफी साल पहले एक सार्क का रीजन था, सार्क ने एक चीज डिसाइड की थी, एशियन करेंसी यूनिट, ACU कहते हैं, एंड उसमें डिसाइड ये किया गया था कि जो सार्क के रीजन बायलैटरल ट्रेड करेंगे वो ACU में करेंगे। But what happened was the mechanism इतना clumsy था कि उसमें अगर सेटलमेंट में एक हफ्ते लग रहे थे तो लोगों ने इसको अडॉप्ट करना छोड़ दिया। स्टेट बैंक उसको उसकी लिक्विडिटी क्रिएट करता था और फिर वो करता था। सो द मैकेनिज्म इज इम्पोर्टेंट। अगर मुझे आज डायरेक्टली मैं यूएन में जाके अगर चेंज कर सकता हूँ करेंसी और उसको भेज सकता हूँ, सो आई विल प्रीफर दैट। आई मीन एज एन इम्पोर्टर एंड एक्सपोर्टर, मैं तो कमर्शियल एंगल मेरे लिए बहुत वाजे है। सेटलमेंट भी अगर मेरी उसी दिन हो रही है, मेरे जो ट्रांजेक्शन हो रही है, एलसी इट डजंट हैव टू गो टू न्यूयॉर्क में को वो एक AML का एक पूरा रन होता है, फाइल रन होता है, तो मेरा तो डायरेक्ट कंज्यूमिंग प्रोसेस जो है वो शॉर्ट डाउन हो जाएगा। एंड देन आई बाईपास द होल द यूएस ब्लैक यूनियन, एंड देन यस, सो दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। सो आई थिंक इट्स वेरी गुड। हमें थोड़ा सा इम्पैक्ट जरूरी होगा। आई मीन लेट्स से कि हमारा इनफ्लो अगर हो रहा है सीपेक की केपेक्स रिलेटेड, एंड देन देयर विल बी सम आउटफ्लोज यू नो आफ्टर द थर्ड और फोर्थ ईयर, तो यस दे विल बी, बट देन दैट वो तो डॉलर के साथ भी है। अगर जैसे बिलाल साहब बात कर रहे थे कि हमारी 1/3 ऑफ द इकोनॉमी शायद यूएन पे हो, मैं इतने बड़े नंबर पे शायद ना अग्री करूं, बट 12 अगर हो भी जाए तो अभी तो हम लोग 100/100 जो है वो डॉलर पर है। लेकिन दूसरी बात ये कि हम अपनी एक्सपोर्ट्स को अभी तक 20 मिलियन पे रह के नहीं एनालिसिस कर रहे हैं, यहाँ पे बैठ गए 20 बिलियन पे 25 बिलियन पे हमने 25 बिलियन भी रहना है। हम ये नहीं देख रहे कि उसका हजम बड़ा होना है, हम ये नहीं देख रहे कि इन टर्म्स ऑफ GDP हमारी सर्विसेज हमारी गुड्स ज्यादा प्रोड्यूस होनी है। मुझे लग रहा है कि एनालिसिस हम इस बेस पे तो नहीं, मुझे लग रहा है कि ये चीज जो आपने बोली ये मेरे लिए बोली, क्योंकि ये मैं सबको बोलता करता हूँ कि हम आज ये सोच रहे हैं हैव टू ग्रो जी, हमेशा ऐसे थोड़ी नहीं, हमारे एक्सपोर्ट्स 25 बिलियन के, हम ये सोच रहे हैं 19.6 बिलियन के, सॉरी इस वक्त 19.6 बिलियन के हैं, टॉक अबाउट एक्सपोर्ट्स। और हाँ, और 2018 के अंदर जो माली साल जाएगा
एफबीआर ने भी एक आया कि ये 21 अरब तक जा सकता है, अभी बड़ी है ना जी। अच्छा, मेरे नंबर के हिसाब से 25 बिलियन है एक्सपोर्ट्स, और हम ये सोचते हैं कि हम 26 बिलियन कैसे हो जाएं, 27 बिलियन कैसे हो जाएं, मगर हम ये नहीं देखते कि कंट्रीज लाइक वियतनाम जो मे बी 10% ऑफ आवर पॉपुलेशन इज डूइंग 200 बिलियन, थाईलैंड इज डूइंग 200 बिलियन, बांग्लादेश इज डूइंग मोर देन अस, बट चले आप मलेशिया देख लें, इवन द म्यांमार हैविंग द हाईएस्ट जीडीपी ग्रोथ रेट इन द रीजन, 50 बिलियन जो है हम बोले 25 से 26 कैसे चले जाएं, सो यू नो इट्स स्टिल इन द सेम थिंग, आई मीन वी हैव टू मूव। अच्छा, पिछले 2 साल में हमने कुछ नहीं ग्रो किया, टारगेट सेट किया हमने अपनी एक्सपोर्ट्स को लेकर आपको लगता है, और दूसरा ये कि हम अभी डर रहे हैं कि अमेरिकन कंट्रोल्ड इकोनॉमी, इसलिए मुझे कहना पड़ रहा है कि ऐसा होता रहा है, हमने उनकी माँ पे फैसले भी किए और इसी डर से किए ना जी, हमारे पास पैसे नहीं थे, हम गरीब थे, हम हमेशा मांगते थे, ये इस साल हमने देखा कि हमारी टॉप लीडरशिप ने मुसलसल आगे कहा जी कि हम कश्कोल थोड़ा सा टूटता हमें नजर आता है, इन प्रैक्टिकल सिर्फ पॉलिटिकल पार्टीज के मंशूर में नहीं है, लेकिन उससे पहले मुश्किल का शिकार तो हम रहे हैं। एक्चुअली उनके पास पैसे खत्म हो गए यूएस के पास कि वो हमारे कश्कोल में डालते, तो उन्होंने अपनी साख बचाई, हमने अपनी साख बचाई, हमें तो आदत थी मांगने की, हम तो आखिरी दम तक पीछा ना छोड़ें, लेकिन अब ये है कि बिजनेस कम्युनिटी जो है दे आर वेरी मच ऑप्टिमिस्टिक, और ये जो युआन का जो करेंसी स्वाप एग्रीमेंट हो गया है और इसके ऊपर हम फॉरेन के फॉरेन शिफ्ट कर जाएंगे, तो ये हमारे लिए बड़ा इसका अच्छा वो होगा, और इससे जो होगा हमें नई मार्केट तलाश करने में आसानी रहेगी जिनसे अभी हम नहीं काम कर रहे हैं। ऐसा क्या था जो पहले नहीं कर पा रहे थे आप? देखिए रशिया के साथ में हम काम बिल्कुल भी उस तरह से नहीं कर पा रहे, क्योंकि उसमें हमें यूएस डॉलर का जो है इशू आता है, क्योंकि वहां से वो एलसी नहीं खोल पाते, वहां के जो बिजनेसमैन है उनके लिए इशूज आ जाते हैं, इसी तरह से ईरान है, इसी तरह से और बहुत सारी रिस्ट्रिक्टेड ब्लॉक्स हैं जो कि यूएस की बेस के ऊपर नहीं चलते, तो वो हमारे पास ऑल ऑफ ए सडन यानी कि पैराडाइम शिफ्ट उसका भी आएगा, और हमें ऑप्टिमिस्टिक होकर देखना चाहिए कि जहां पे हमें ग्रोथ अपॉर्चुनिटी नजर आ रही है। दूसरी बात यह कि जब चाइनीज बैंक आएंगे वो यहां के जो बिजनेस के अंदर जो अपना पंपिंग करेंगे युआन को, तो उससे ग्रोथ ही आएगी, और चाइनीज कंट्रोल्ड इकोनॉमी हो जाएगी फिर हमारी। नहीं देखिए वो तो अभी आपकी यूएस कंट्रोल्ड इकोनॉमी चल रही है, इकोनॉमी कंट्रोल किसी से नहीं होती, वो तो फोर्सेज मार्केट फोर्सेज है, मार्केट फोर्सेज आर ओपन फॉर एवरीबडी, वो हमें अपने अंदर एबिलिटी पैदा करनी पड़ेगी। मैंने जैसे अर्ज करूं ना कि जेवी के ऊपर हम नहीं जा रहे, हम टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के ऊपर नहीं जा रहे, हम पैथेटिक टेक्नोलॉजी को अभी भी अडॉप्ट कर रहे हैं, दुनिया उसको कंडम करके रिजेक्ट करके फेंक दिया है, हमने वो चीज नहीं दिया। हमारे पास एक अपॉर्चुनिटी ऑफ होप है, चाइनीज के साथ हमारा बन रहा है एक लाइजन, और उसके अंदर हमें उनको फॉलो करना चाहिए, एंड दिस इज अ सुपर पावर लीडिंग यानी कि नेशन, तो हमें उनकी चीजों को अच्छी चीजों को अडॉप्ट कर लेना। सुपर पावर का आपने जिक्र किया तो डेफिनेटली हम अमेरिका की बात करेंगे, 225 बिलियन यूएस डॉलर की बात करेंगे जो कि इनिशियली पाकिस्तान को नहीं दिए जाएंगे, और कल भी हमने इसका थोड़ा सा जिक्र किया था, एक ब्रेक में नहीं रहनी है, जो ब्रेक से वापस आएंगे वंस अगेन हम थोड़ा सा अपनी गुफ्तगू को अमरीका की जानब लेके जाएंगे कि हम एक तरफ तो चाइना के साथ बहुत अच्छी बुनियादों के ऊपर हम जा रहे हैं, हम रिलाय इस सेंस पे नहीं करें कि हम कोई कर्जा ले रहे हैं उससे, हम ट्रेड एक्टिविटी कर रहे हैं, ट्रेड एग्रीमेंट्स कर रहे हैं, प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं, चाइना पाकिस्तान में कल भी जिक्र हुआ था हमारे प्रोग्राम में कि वो शायद पाकिस्तान को पैसे उस तरह से नहीं देता लेकिन प्रोजेक्ट्स करता है यहां पे, तो वो प्रोजेक्ट्स पाकिस्तान के लिए सोफा कितने मुनासिब और कितने बेहतर साबित हुए हैं 2018 पाकिस्तान के बहुत सारे प्रोजेक्ट्स थे, कहना चाहिए कि उसकी हकीकी शक्ल सामने आने का साल है, किस हद तक अब तक आ पाई है, अमरीका पर लड़ाई करना अब मजीद किस हद तक दुरुस्त होगा एज अ पार्टनर, इस पर हम बात करेंगे, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दिन करते हैं। पहली दफा उम्मीद की किरण नजर आई है कि ये पाइपलाइन बन जाएगी। दोनों में वाइबल ऑप्शन कौन सी, टैपी या ईरान? देखिए आपको टैपी भी चाहिए, आपको ईरान भी चाहिए, आपको एलएनजी चाहिए। तमाम सूबाई हुकूमतें मुबारकबाद की मुस्तहक हैं कि जिन्होंने अपने अपने सूबों में इंटरवेंशन किए जो कभी पाकिस्तान की हिस्ट्री में नहीं होती। सो लेट्स टेक द क्रेडिट ऑल ऑफ अस। ये तो हमारे व्यूअर्स को बताएगा कि हमें कितने बिलियन ऑफ डॉलर मिले हमें एंड उन सालों में जब पाकिस्तान ने मैक्सिमम कमिटमेंट की है अपने फौजियों की, रिसोर्सेज की, अपनी कौम की, उन्हीं सालों में हमने देखा कि अमरीकी इमदाद भी और ओवरऑल जो इंटरनेशनल सपोर्ट थी वो घट रही है। हमें अपने मुल्क को इंटरनली स्ट्रांग करना होगा, इंटरनली आपकी इंस्टीट्यूशन जब स्ट्रांग होंगी आपकी ये सारी चीजें जो है तो खुद ब खुद बेहतर हो जाएंगी। हमें रिस्पेक्ट सीखना चाहिए उन इंस्टीट्यूशन का जिसको इंडिपेंडेंटली उन्होंने ऑपरेट करना है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक। ये कमीशन की रिपोर्ट बनी थी, क्यों नहीं करेगी? नहीं, अब मुझे नहीं पता क्यों नहीं आई, लेकिन ये आनी चाहिए और ये बिल्कुल आनी चाहिए। बहुत से मुहसिन कहते हैं कि अमेरिका ने पाकिस्तान को मिसकैलकुलेट किया। देखिए ताल्लुकात में उतार चढ़ाव
कोई नई बात नहीं है, ये हमेशा से रहा है। आप सिद्धार्थ से जब नीचे देख रहे थे आपके क्या उस वक्त की लिख दो ऑल अबाउट पाकिस्तान पाकिस्तान। वेलकम बैक, आप इकोनॉमी एंड फोकस देख रहे हैं, मैं इमरान हसन हूँ और बड़ी गर्मा गर्म गुफ्तगू हमारी चल रही थी पाकिस्तान की इकोनॉमी को लेकर और हम कोशिश भी यही करते हैं कि इसको थोड़ा लाइवली रखा जाए क्योंकि हमारी इकोनॉमी के अंदर एक लाइफ पैदा हो रही है। इससे पहले जो डिक्लाइन की तरफ सारी सूरत हाल थी, खासतौर पर एक्सपोर्ट का जब भी हम जिक्र करते थे पिछले प्रोग्राम के लास्ट क्वार्टर के अंदर जितने प्रोग्राम्स किए ये तो नहीं कह सकता कि मायूसी से भरपूर थे, लेकिन बहुत हद तक मुश्किलात हमें नजर आती थी। लेकिन अब चूंकि एनर्जी की सूरत में हमने कुछ बेहतर किया है, गवर्नेंस हमने कुछ बेहतर की है, करप्शन की तरफ हमारा फोकस है कि उसको हम कम करें, तो हम एक्सपेक्ट करें कि 1-2% हमारी जीडीपी भी बेहतर होगी बिकॉज ऑफ गवर्नेंस एंड सिक्योरिटी, बिकॉज ऑफ एनर्जी। और जो हमारा एक फोकस है कि अब जो बिजनेसमैन उसको सस्ती बिजली दें, इस पर भी गवर्नमेंट फोकस कर रही है, नई फाइनेंस टीम भी है जिसके लिए काम कर रही है, दो कि दे हैव गॉट अ रियली शॉर्ट टाइम पीरियड जिसके अंदर कुछ भी उनके लिए प्रूफ करना यकीनी तौर पर एक मसला होगा, लेकिन स्टिल भी होप फॉर गुड, होप फॉर पॉजिटिव डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है, बेहतर रिजल्ट की तवक्को रख सकते। डॉक्टर साहब, अमरीका की मैं बात करने जा रहा हूं, इट्स बीन अ हॉट टॉपिक जिस पर हम मुसलसल बात कर रहे हैं। अब बात पैसों के ऊपर वंस अगेन आ गई है और डोनाल्ड ट्रंप ने एक सॉर्ट ऑफ अ ट्रेलर हमें दिखाने की कोशिश की है। एक तो ये कि वो जिस बहस का हम जिक्र कर रहे हैं, वह रेडियो वन बीबीसी उर्दू जिसपे उन्होंने एक पूरा चार्ट हमें दिया हुआ था, $39 बिलियन बकौल अमरीका के जो उन्होंने दिए हैं या जो कांग्रेस कहती है कि पाकिस्तान को मिले हैं, लेकिन पाकिस्तान स्टिल से कल हमारे वजीर खारजा ने कहा कि किसी अपनी फर्म से ऑडिट करवा लें, आप इतने पैसे हमें दिए ही नहीं है, अगर दिए भी हैं तो वो एक ही टर्म से दिया। आज नवाज शरीफ साहब ने भी कहा, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ने, क्या कहेंगे आप? देखिए, अमेरिका को ये सोचना चाहिए कि वो किसको क्या कह रहा है, पाकिस्तान को वो ये कह रहा है जिसका $120 बिलियन 15 साल में नुकसान हो गया और 1 लाख से ज्यादा उसका जानी नुकसान हो चुका है। और 15 साल जिस कौम को आपने इंगेज किया एक ऐसी वॉर के अंदर और उस 15 साल का ताल्लुक ही नहीं था, उस 15 साल का अगर आप एक्सेलरेशन, इकोनॉमिक एक्सेलरेशन निकालें, तो वो जो मेरा ख्याल है कि वो पूरे एक जीडीपी पाकिस्तान के $300 बिलियन का जो इस वक्त जीडीपी उससे कहीं ज्यादा है। और फिर पाकिस्तान का इमेज गंदा करने में जिन स्टेक होल्डर का हाथ है हम जानते हैं उसे अच्छे तरीके से। तो यू ग्लोबल की बात करें, जी जी, नाम लेना सर, हाँ, ग्लोबली अगर आप देखें, जी बिल्कुल, ग्लोबली देखें पाकिस्तान के ऊपर ठीक ठाक जो है वो इमेज डिस्ट्रॉय हुई है, पाकिस्तान का इकोनॉमी डिस्ट्रॉय हुई है, सोसाइटी डिस्ट्रॉय हुई है, एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय हुआ है, मिलिट्री डिस्ट्रॉय है। और उसके अगेंस्ट में ये कहना कि $35 बिलियन मैंने आपको दे दिए हैं और आपने डू मोर और ये जो आजकल जो हो रहा है, मेरा ख्याल है अब इसके लिए टीवी पे बैठ के कोई क्या कहा जाए, इसके लिए वो अल्फाज ना निकल जाए, ना जो अल्फाज, तो ये सोचना चाहिए कि किसको क्या कह रहे हैं, किसको क्या कह रहे हैं, कौन क्या आपके लिए सर्विसेज दे चुका है, किसने कितना इस वॉर के अंदर प्रोड्यूस किया है और आप उसको क्या कह रहे हैं। मेरा सवाल यहाँ पे ये है कि हम अमरीका से या ट्रंप से ये क्यों एक्सपेक्ट कर रहे हैं को अफगानिस्तान में अपनी शिकस्त का बोझ पाकिस्तान पे ना डालें, हम ये हमारे मॉरल वैल्यूज क्यों एक्सपेक्ट कर रहे हैं उससे? नहीं, ये अमेरिका के अंदर ये शुरू से रहा है ना, आप देखिए अमेरिकन शहरी खुद ये जानते हैं कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन या अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन खुद अफगानिस्तान के अंदर बुरी तरह नाकाम हुई है, CIA बुरी तरह नाकाम हुई है, उसकी नस्बत पाकिस्तान ने तो बड़ा सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट दिखाई है अपने अपने मुल्क को लेकर। ये बाय वर्च्यू ऑफ पाकिस्तान आर्मी बाय पाकिस्तान फोर्सेज है, अगर ये ना हो पाकिस्तान फोर्सेज और पाकिस्तान के स्टेब्लिशमेंट अगर अमेरिका को सपोर्ट ना करती तो ये कुछ नहीं कर सकते थे अमेरिकन अफगानिस्तान के अंदर, और अभी भी ये एंटर अभी भी एग्जिस्ट नहीं कर सकते ये। स्टिल इनको इनका कंटेनर यहां से गुजरना है, इनको समझना चाहिए कि पाकिस्तान की इस वक्त भी जो इंटेलिजेंस है वो हासिल कर रहे हैं और उससे ये इस्तफादा हासिल कर रहे हैं, तो ये इनको सोचना चाहिए कि ये क्या कह रहे हैं। जी सर, आप बताइए इस बात से। आई थिंक इट्स इम्पोर्टेंट टू नोट कि जब इलेक्शन कैंपेन चला रहे थे ट्रंप, सो हिज मंत्र वाज दैट हम लोग एग्जिट करेंगे अफगानिस्तान से, तो आज अमेरिका अफगानिस्तान में, हाँ, मगर आज अफगानिस्तान में क्यों है अमेरिका? अमेरिका में उसको क्या नजर आता है? ह्यूमैनिटेरियन एफर्ट्स के लिए तो नहीं जा रहा है, आई मीन
वट इज इट केयर कि अगर 1 लाख और लोग मर जाए अंदर. सो इफ यू टॉकिंग अबाउट इन टर्म्स ऑफ बैलेंस ऑफ पावर, आई थिंक अमेरिका अफगानिस्तान में इसलिए है कि वो चाइना को काउंटर करे. दैट इज द ओनली क्लोजेस्ट थिंग इट कैन डू. दिस इज व्हाई वो पाकिस्तान पे प्रेशर, हर किस्म का प्रेशर डाल देगा फॉर इट टू डू मोर एंड इवन टू यू नो क्रिएट द रिफ्ट बिटवीन पाकिस्तान एंड चाइना, कि वो सारी जो अलाइनमेंट है वो किसी तरह डिस्टर्ब्ड हो. सो व्हाट, यस आई मीन आई थिंक अगर वो कह रहा है कि नो मोर, आई थिंक वी शुड बी सेइंग पोलाइटली द सेम थिंग, नो मोर. आई मीन अगर आपको जो करना आप करें अफगानिस्तान में, वी विल नॉट कोऑपरेट विथ यू. बिकॉज अगर कोई हमें ये नहीं रिस्पेक्ट करता कि हमें 50,000 लोग हमारे मर गए, स्कूल के बच्चों मर गए, अगर वो लोग ये नहीं देख सकते तो फिर तो देयर इज नथिंग वी कैन डू मोर. बाकी दुनिया से हम क्या एक्सपेक्ट करते हैं, बिकॉज अगर हम हकानी नेटवर्क की बात भी करते हैं जिसकी जमात दावा की बात भी करते हैं, हमारे डिफेंस मिनिस्टर की कल मैं स्टेटमेंट पढ़ रहा था, उन्होंने कहा कि हम जिन नॉन स्टेट एक्टर्स की बात करते हैं कि जिनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो रही, उन्होंने कहा कि हमें पता है हमने कब कार्रवाई करनी, हम कर रहे हैं. इफ देर आर सम दो के हमने तो सारा कुछ वाइप ऑफ कर दिया, हमने खत्म कर दिया, नहीं है कुछ. लेकिन अगर हकानी की भी बात करते हैं तो हाउ मच दे वुड बी 500,000 लोग, उसकी खातिर पाकिस्तान की उन कुर्बानियों को जो कि लाखों अफराद की सूरत में है, जो कि 15-20 साल की सूरत में है, उसमें अगर अमरीका फिर इस चीज को नहीं मान रहा, तो आपको नहीं लगता कि जो इंटरनेशनल जो बैन अवी दुनिया है उसका भी कोई किरदार है कि वो पाकिस्तान की कुर्बानियों के लिए खड़ी हो, एज चाइना सेट की पाकिस्तान की कुर्बानियों का इदराक किया जाए? यस आई थिंक एट आर एंड हमें लॉबिंग की जरूरत है. बेसिकली हमारे वहाँ दहशतगर्दी होती है, बलूचिस्तान में होती है, बाकी मुल्कों में, बाकी प्रोविंसेस और शहरों में होती है, इसको कोई ना कोई तो करवा रहा है. वो बरतानिया में भी होती है, वो तो फ्रांस में भी होती है, कोई ना कोई तो करवा रहा है. हम बोलते नहीं है, हम क्यों नहीं बोलते हैं? अगर हम बोलेंगे, हम अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताएंगे, हम अपनी जो स्टोरी है वो बताएंगे, तो लोग दे कोऑपरेट. आई थिंक अगर आप सोशल मीडिया पे देखें तो देयर आर लॉट ऑफ ऑर्डिनरी सिटीजंस हु आर आउटसाइड पाकिस्तान एंड हु आर नॉट लाइक अलाइंड विद पाकिस्तान. They have a sympathy. They say, "Yes, you know, आप लोगों ने ज्यादा किया है, and this is all, you know, trash." ठीक. Economic point of view से, अब 2018 के अंदर, when it just started, पहले ही तारीख को उसकी ये tweet भी आई, पाकिस्तान उस वक्त तक rely नहीं करना चाह रहा अमरीका के ऊपर. आपको लगता है कि in practical भी ये बात ठीक है कि हम अगर rely नहीं करेंगे तो we'll survive and we'll survive well? हमने इतना कुछ कर लिया अपने लिए, अपने आप को इतना डेवलप किया, वी हैव टू टेक सम मेजर्स. और उसमें जो मुझे जो थोड़ा सा खच्चा नजर आता है कि कुछ चीजें जो इकोनॉमी है, जिससे डायरेक्ट, जिससे बायलैटरल ट्रेड जिस तरह से हो रही है हमारी यूएस मार्केट्स के साथ में, तो उसमें जो टेक्सटाइल का जो सेक्टर है वो शायद थोड़ा सा इफेक्ट करे, और यूरोपियन यूनियन भी फिर उसको पैरेलली उसको डोमिनो इफेक्ट में ले जाए, तो ये एक हमारे लिए ड्रास्टिक मेजर हो सकता है. एंड दे आर यानी कि ट्राइंग दिस थिंग. लेकिन मैं ये कहूंगा कि जो यूएस का थिंक टैंक है उनको इस तरह से वॉर की स्ट्रेटेजी पे नहीं जाना चाहिए, वो हार्मोनी लेकर के आए, वर्ल्ड में पीस लाने की कोशिश करें, तो वो ज्यादा बेहतर रहेगा, वरना ये फिर थर्ड वर्ल्ड वॉर की तरफ हम जाएंगे और वो अच्छा नहीं है. और जहां तक अभी आपने बात की कि 2018 के अंदर हमारे इकोनॉमिक इंडिकेटर्स क्या कहते हैं, तो हम उसमें ग्रोथ देख रहे हैं माशाल्लाह से, अभी से ही उसमें 10% की ग्रोथ आना शुरू हुई है, और इंशाल्लाह जो 2018 है वो हमारे लिए बहुत अच्छा साबित होगा, और हमारी जो नई मार्केट की तरफ हम लोग शिफ्ट भी कर रहे हैं, और बिजनेस कम्युनिटी जो है पूरी अलाइन है गवर्नमेंट के साथ में, एंड दे आर वेरी मच ऑप्टिमिस्टिक विद दिस करंट एग्रीमेंट ऑफ द सीएसए. तो ये जब हो जाता है और सारी चीजें जब हम एक तो सेटल हो जाएंगे, तो शॉर्ट टर्म के अंदर थोड़ा सा बम्पी रोड हमें मिल सकता है, लेकिन इन अ लॉन्गर रन वी विल बी एट ईज एंड दिस रीजन विल बी इन पीस एंड पीपल विल बी इन प्रोस्पैरिटी. यानी कि एरा जो कि एक लॉन्ग टाइम से हमें जो है ना नसीब ही नहीं हुआ, हमारा टूरिज्म यहाँ पे डिस्ट्रॉय होकर रह गया है, जो कि दुनिया की सबसे बेहतरीन साइट्स हमारे पास हैं, और दुनिया ने इस वक्त रेटिंग दी है तो नंबर वन है हमारी साइट्स, तो दुनिया चाहती है उसको अनटैप वर्जन एरियाज को देखना. तो उसकी तरफ हम काम करें और ऑप्टिमिस्टिक होकर के सबको हम एज ए बींग ए नेशन फोकस करना चाहिए. फोकस करने वाली कोई बात, हम एक बात बहुत अच्छे तरीके से बता रहे, मैं आपके सामने सवाल रखता हूँ कि इस सारी सूरत हाल के पीछे वही मुल्क है जिसका नाम आप बिटवीन द लाइन्स ले रहे थे, इंडिया की मैं बात कर रहा हूँ. इंडिया एक पाकिस्तान का तो खुला दुश्मन है वो, लेकिन अब इस सारे मामले के अंदर सीपैक को लेकर साइलेंटली प्ले कर रहा है और अमरीका से अपनी बात कहलवा रहा है, और अमरीका भी इंडिया की जुबान बोल रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है. लेकिन हमने इंडिया को उस तरीके से एक्सपोज किया है, द वे इंडिया डिड बैड टू अस, हम उस तरह से कर पाए नहीं कर पाए, तो क्या वाकई में इतनी डिफेंसिव पोजीशन में थे कि हमने पहले अपना हाउस इन ऑर्डर करना था, या फिर कहीं ना कहीं पे हम लैग कर गए, थोड़ा सा हमें ऑफेंसिव होकर करना चाहिए था मामलात को? देखिए दोनों हैं, मेरा ख्याल हमारे अंदर के हालात भी कुछ
زیادہ متوازن نہیں تھے, انہیں سیدھا کرنے میں اور ان کو متوازن کرنے میں ٹائم لگا ہماری آرمی کو, ہمارے اسٹیٹ کو. اور پہلے اندر اگر سیدھا ہو جائے تو باہر پھر نمٹا بھی جا سکتا ہے. یہ وار کا بھی گیم ہے اور اکانومی بھی یہی کہتی ہے کہ پہلے آپ اپنے آپ کو اندر سے اسٹرینتھن کریں. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اندر انگیج ہونے کی وجہ سے ہم باہر گلوبلی جو انٹرنیشنلی ہم وہ والا فوکس نہیں کر پائے. اب اس میں جو نیا جو پاکستان بنے یا 2018 میں یا 2020 میں جو پاکستان بنے وہ ٹریڈ اسپیسیفک پاکستانی ہوگا. اکانومی بول کے ہے نا, جب چائنا سیکنڈ اکانومی بنا دنیا کی, جاپان کو کراس کیا تھا 2009-2010 میں جب اس نے سیٹلائٹ وغیرہ بنا لیا, تو وہ جو چائنا کے اوپر جو روایتی جو داغ تھے وہ خود میں خود دھل گئے. ٹھیک, وہ خود میں خود دھل گئے اور آپ ٹریڈ سے ہی جیت سکتے ہیں. اور پاکستان کو ضرورت بھی نہیں ہے جگہ جگہ جا کے یہ ثابت کرنے کی کہ میں ہم اچھے لوگ ہیں, ہماری اکانومی اچھی ہے, ہمارا دشمن آپ کو یہ موقع نہیں دینا چاہتے نا کہ آپ ٹریڈ سے اپنے آپ کو ثابت کریں. لیکن اب آپ کا سب سے بڑے پروجیکٹ کا پہلا حصہ ہی آپ کو مکمل نہیں کرنے دیا جا رہا. اس میں چار بار میں انٹرونشن کی, چار بار میں اس کو موقع کھانے کی پڑ گئی. اور چار بار کو اگر وہ چلا بھی رہا ہے, مینج بھی کر رہا ہے, انویسٹمنٹ بھی کر رہا ہے, وہ زیادہ دن تک نہیں کر پائے گا. بلکہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ انڈیا کرے اس کو لگ پتا جائے گا, سالانہ اس کے $3-4 billion خرچ ہو جائیں گے اور اس کا ڈیفیسٹ وہاں پہ ہماری ہاتھ یہ چار بار انڈیا کو فائنینس کرنے دیا جائے. میں کہتا ہوں بلکہ اور اچھے طریقے سے کرے, $4-5 billion جب سال کے لگیں گے اور کچھ اس کا آؤٹ کم نہیں ملے گا تب اسے خود ہی پتا. سر وہ مودی صاحب کے اوپر ان کی عوام کے کیا تاثرات ہیں وہ آپ اگر انڈین میڈیا دیکھیں تو آپ کو پتا لگتا ہے. دا وے ہی ڈیڈ, وہ کہتے تھے ہمیں دکھایا کیا اور ہمیں دے کون سا انڈیا رہے. خیر اس سے ہٹ کے ہمارے ملک کے اندر سر باہر سے جہاز نہیں آتے ہمیں مارنے کے لیے, باہر سے ہمارے سسٹم کو ڈیسٹیبلائز نہیں کیا جاتا. انٹرنل فیکٹرز ہوتے ہیں, چاہے وہ پولیٹیکل پارٹیز کی صورت میں ہوں, چاہے وہ ہماری ریلیجیس جماعتوں کی صورت میں ہوں, ان کو استعمال کیا جاتا ہے. اس قسم کا کوئی گٹھ جوڑ اس وقت بھی بن رہا ہے. ایران کی صورتحال کو ہم اگر دیکھیں جو ریسنٹ ایک چنگاری وہاں پہ بھڑکی ہے, اور وہ صرف چنگاری نہیں ہے, اب تو وہ اس نے سب سسٹم کو اپنی لپیٹ میں لے رہی ہے. ان کے پریزیڈنٹ بڑے کنسرن ہیں, میں ان کو آج سن رہا تھا. اس قسم کی خدا نہ خاصہ ایسی صورتحال پاکستان میں پیدا کرنے میں زیادہ وقت نہیں لگتا ہے. جتنی ایجوکیٹڈ ہماری قوم ہے, جس طرح کی مثالیں ہم نے دھرنوں کی صورت میں دیکھی ہیں, تو فوراً سے ہو جاتا ہے. کیپیسٹی پاکستان کی 15 سال سے ٹیررزم کو مینج کرنے کی کیپیسٹی بھی تو پاکستان نے حاصل کی ہے. آپ اس چیز کو کیوں نوٹس میں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارے جو انٹرنل فیکٹرز ہمارے سامنے چیلنج کی صورت میں کھڑے ہو جاتے ہیں, اس کو کیسے کنٹرول کریں گے ہم؟ ہتھی کی وجہ سے دیکھیں, تین نیشن یعنی کہ ریجن کی ہم ایک واحد نیشن ہے جس کے اندر یہ کیپیسٹی ہے, خدا داد صلاحیت پیدا ہو چکی ہے کہ ہم ہر سخت سے سخت حالات کو جو ہے نا فیس کر دیتے ہیں. جب آپ ایئرپورٹ کراچی ایئرپورٹ کا سانحہ دیکھ لیں, پی ایس مہران کا سانحہ دیکھ لیں, پھر اے پی سی کا پی ایس کا دیکھ لیں اور اس طرح کے بہت سارے, تو ہم نے ہر دفعہ اپنی ماشاءاللہ یونٹی دکھائی ہے. کوئی ہم نے ڈسکشن نہیں کی کسی چیز میں, فرقے سے مسلک سے ہم نے نہیں کیا, ہم ایک پاکستانی قوم بن گئے اس وقت میں. تو اگر کوئی ہمیں چھیڑے گا تو ہم تو یونٹی میں آ گئے. اور یہ بھی اگر یو ایس نے یہ جو ٹرمپ صاحب نے کیا تو یہ تو بلیسنگ کی بات ہے ہمارے لیے, اور ہم تو بزنس کمیونٹی بہت خوش ہے. آپ کو لگتا ہے کہ جو ایک پولیٹیکل ڈیوائڈ ہے اس وقت پارٹیز کے اندر, پاکستان کی گورنمنٹ یا جو رولنگ پارٹی اس کے خلاف جو ایک گٹھ جوڑ بن رہا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے پولیٹیکل لیڈرز اس پوائنٹ کے اوپر آ کے اس سے پیچھے ہٹ جائیں گے, دھرنے نہیں ہوں گے, لوگ اپنے پولیٹیکل انٹرسٹ کو جب 6 مہینے الیکشن میں رہتے ہیں چھوڑ دیں گے کہ نہیں جی قومی سطح پہ بات ہو رہی ہے مل کے بیٹھے, ایسا ہوگا آپ کو لگتا ہے؟ آف کورس پولیٹیکلی دے آر ویری میچور پولیٹیکل پارٹیز. دیکھیں ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں کو یہ پھلجڑیاں کہلاتی ہیں, جو چھوٹی موٹی باتیں ہوتی ہیں. یہ دھرنا ہو گیا, یہ ہر جگہ کی ایک کلچرل ٹرینڈ ہوتا ہے. پھلجڑیاں آپ کی اسٹاک مارکیٹ کو 52,000 ہے, ہماری بڑی چھوٹی سی مارکیٹ ہے اور اس کو چار لوگ ہی مینپولیٹ کرتے ہیں, تو اس کے اوپر بھی آپ نے کہہ رہا ہے کہ وہ ایک نمبر کی اکانومی بن جاتی ہے اور اس کے بعد میں آج وہ 25,000 کے پوائنٹ کی بات ہو رہی ہے. میں آپ کو دیکھیں اس وقت بحث کی بات نہیں ہے, ہم ایک اپرچونیٹی آف ہوپ کی بات کریں گے کہ اس وقت جو ٹرمپ صاحب نے یہ جو بات کی اور سی ایس اے کی جو بات ہو رہی ہے وہ بہت سب سے بہتر اپرچونیٹی ہے, اور اس کے اوپر ہمیں بالکل اسٹرکٹلی ہو جانا چاہیے. ہمیں ٹوٹل ڈالر کے اوپر ڈیپینڈنسی جو ہے نا وہ ختم کر دینی چاہیے. ہاں جی, میں یہ کہہ رہا تھا کہ آپ نے جو بولا کہ ہمارے انٹرنل پالیٹکس اتنی ہے کہ نہیں, آئی واز ویری ہیپی ٹو سی کہ کل اپوزیشن میں جو عمران خان, ان کے ایک انٹرویو تھا سی این این سے, اینڈ انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی. ہی واز ویری پرو پاکستان اینڈ دی یونٹی آپ کو نظر آ رہی تھی. سو آئی تھنک وہ بہت ایک اسٹرانگ سگنل ہے کہ ٹھیک ہے آپ انٹرنلی ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں, بٹ وین اٹ کمس ٹو این ایکسٹرنل تھریٹ یس ویل آل بی ٹوگیدر. اندر امپورٹنٹ تھنگ از جیسے ہم لوگ بات کریں کہ جو ففتھ جنریشن وارفیئر ہے از ناٹ ریئلی بیسڈ آن نیوکس اینڈ بامز. ابھی جیسے بلال صاحب نے بھی بولا اور حامد صاحب نے بھی بولا کہ اٹ از مور آن اکانمی, اٹس مور آن ٹیکنالوجی, اینڈ
One more thing is it's on lobbying. I think Hamari jo image positioning is very important. And Hamare jo politicians hain, jo aur regulators hain, they have to be savvy. Okay? What's going on is a fifth generation warfare. You have to come to terms with that. It's economy, it's public lobbying, and it's technology. Lekin technology jis lobbying hum pichle ek saal se baat kar rahe the, wo to isi waqt ke liye hum kar rahe the na, whether it's with Russia, whether it's with UAE, Qatar. हम जो सारी सूरत हाल एक बिल्ड करे थे अपने अपने टर्की इनफैक्ट तो आपको लगता है कि इस नाजुक वक्त के ऊपर दोज ऑल फैक्टर्स कैन बी सपोर्टेड पाकिस्तान यस मगर मुझे ये बताएं कि वक्त तो फेस ऑफ पाकिस्तान रहता है अभी पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कौन करता है नवाज शरीफ जो आपके लीडर थे ही इज नाउ आउट ऑफ द पिक्चर तो फिर ये हु टेक्स द बैटन सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि ये मैसेज कैरी कौन करता है उनकी गवर्नमेंट है और उनके नॉमिनेटेड फ्यूचर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के 60% वाले प्रोविंस को रूल करते हैं yes. उनके रेल बदन है वो इट मींस कि पाकिस्तान के अंदर उस तरह की तो कोई क्योस की जरूरत है तो नेशनल आपकी जो भी इमेज है दैट हैज टू बी यूनिफाइड वन पर्सन शुड आई मीन ये बात सही है कि टर्की भी आपको सपोर्ट करेगा आपके जो जीसीसी कंट्रीज है वो सपोर्ट करेंगे आई मीन आगे पीछे हम लोग के भी थोड़े से रिफ्ट हुए हैं बट I think these are times when you need to those are positively speaking Dr. America jis kisam ki heat hum dekh rahe hain isko ek to calm down hum kaise kar sakte hain ek to ab do more ki baat hi nahi ki Trump said no more and so did we maybe go okay no more ab iska matlab hai ki ek deadlock ki si surat hal paida ho rahi hai kya koi teesra mulk jaise Saudi Arab या कोई और निगोशिएटिंग कंट्री जिसके साथ हमारे बहुत अच्छे ताल्लुक आते हैं सऊदी अरब इज बीन आर बेस्ट फ्रेंड स्टिल दे आर और हमारा बड़ा एतमाद का रिश्ता है मजहबी बहुत हमारा एक जबरदस्त ताल्लुक है सऊदी अरब से और पाकिस्तान की हमेशा हेल्प की है सऊदी अरब ने कोई निगोशिएशन हो सकती है कि सूरत हाल काम डाउन हो एंड ट्रम्प शुड स्टॉप यू नो सेंडिंग ट्वीट्स एट यू नो लेट नाइट आवर्स ट्वीट पॉलिटिक्स जो है वो ट्रम्प साहब की रुक जाएगी असल में मेक्सिको की वॉल जरा बनवाने में वो थोड़ा एक्टिव हो जाए तो पाकिस्तान को उनका ध्यान हट जाएगा और सारी फेडरेशन जो हमारे आप उनके जो उन्होंने कहा था वो कर रहे हैं एग्जैक्टली मेरा ये कहना है मैं समझता हूँ कि सऊदी अरब बेशक रोल अदा ना करे पाकिस्तान के पास अब इतने न्यूट्रिशन इतने मसल्स हैं कि वो नो मोर को स्टॉप कॉमा लगा दे या सेमी कॉलन लगा दे पुलिस का बेशक ना लगाए इसको खुला छोड़ दे इस सेंटेंस को खुला छोड़ दे और दो एक साल या छह महीने सिर्फ अपने ट्रेड के ऊपर परफॉर्म करके 12-15 बिलियन डॉलर की इकोनॉमी जनरेट कर दे सब चीजें सेटल्ड हो जाएंगी इसके लिए आपको इकोनॉमिक सिफारतकारी करनी होगी यानी कि फॉरन अफेयर बिल्कुल काम करे जो उसे करना चाहिए हमें सबसे बना के रखनी चाहिए और जो हमारे खिलाफ है हमें उनको अच्छे प्रोफेशनल तरीके से हमारे साथ एक चाइना ट्रेड करते हैं वो अमेरिका से बिगाड़ के आपके साथ क्यों सवारेंगे देखिए इस वक्त आप एक खास तरीके को खास चाइना की तो हम तो मजबूरी है ना जी चाइना इज नॉट जस्ट इम्पोर्टेंट फॉर पाकिस्तान और सीपैक यू नो इट इज इक्वली इम्पोर्टेंट फॉर चाइना एज वेल एक चीज को भूल रहे हैं इस वक्त पूरा यूरोप और फर्स्ट वर्ल्ड के अंदर 2014-2015-2016 से रिसेशन चल रहा है देखिए इस वक्त जर्मनी के अंदर नेगेटिव ग्रोथ रेट है जापान में ग्रोथ रेट नेगेटिव है सिर्फ तीन इकोनॉमी है जिनमें पॉजिटिव ग्रोथ रेट चल रहा है रीजन के अंदर चाइना इंडिया और पाकिस्तान पाकिस्तान में ग्रोथ रेट नेगेटिव चल रहा है इट मीन्स वी आर इमर्जिंग एंड वी आर डाउनसाइजिंग आपको हमारी जरूरत है अगर हमारे एग्रीकल्चर की जरूरत है आपको आपको हमारी राहदारी की जरूरत है आपको हमारी मिलिट्री की जरूरत है हम हैं वी आर ऑन दी अपर हैंड एंड योर फाइनल वर्ड इज की वी कैन सर्वाइव अच्छा एक मैथमेटिक्स छोटा सा मैथमेटिक्स वो ये है कि अगर इम्पोर्ट में सिर्फ 2 बिलियन डॉलर या 3 बिलियन डॉलर की सेविंग की जाए 2 बिलियन डॉलर की हमारे एक्सपोर्ट बढ़ा दिए जाए और सिर्फ 2 बिलियन डॉलर की हमारे एफडीआई अगर बढ़ जाए 2018 में ये टोटल इकॉनमी बनती है ये बनती है 9 बिलियन डॉलर की जो एग्जैक्ट हमारा डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर के बराबर है इसका मतलब ये कि 2018 का मैं डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर कहां से फाइनेंस कर सकता हूं इन तीन जगहों से सिर्फ सेविंग आपके मुल्क में जितनी करप्शन होती है छोटे लेवल से बड़े लेवल तक वो कम हो जाए तो 15-20 बिलियन तो आप वहां से बना जी दूसरा आर्ग्यूमेंट वहां पर आएगा दूसरा आर्ग्यूमेंट गवर्नमेंट की वजह ये टोटल मिला के 30 बिलियन डॉलर आप फेस कर सकते हैं जो कि बिल्कुल बराबर है उस रकम के जो 35 बिलियन डॉलर ट्रम्प साहब ने अभी बोला है इसका मतलब ये कि आप एक साल के अंदर जितना हमसे वहां से मिला है वो आप एडजस्ट कर सकते हैं अपने पैनल से आपसे भी पूछ रहा हूँ क्या ट्रंप को कहीं ऐसा नहीं लग रहा कि पाकिस्तान जैसा मुल्क उसके असर से चूंकि निकल रहा है और हमने बाकायदा तौर पर न सिर्फ आंखों में आंखें डाल के बात की बल्कि दांत भी दिखाए इस दफा यूनाइटेड नेशंस के अंदर सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बोला कल भी मैंने कहा हमारे आर्मी चीफ ने स्टेटमेंट दी योम शौदा पे और हमने कैटेगोरिकली
ट्रंप की ट्वीट के विद इन नो टाइम हमारे फॉरेन मिनिस्टर ने कहा कि विल आंसर यू, आप गलत कह रहे हैं ये बात, ऐसा पहले कभी नहीं हमने देखा, कम से कम मैंने ही देखा, आपने भी नहीं देखा होगा। तो ट्रंप कहीं बौखलाहट में तो ये सब कुछ नहीं करेगा, पाकिस्तान इज गोइंग आउट ऑफ दैट पर्टिकुलर सर्कल जिसके अंदर रख के हमेशा वो हमसे काम लिया करते थे। एक तो मेरा ख्याल है कि देयर इज ट्रंप पॉलिटिक्स इज नॉट जस्ट फॉर इंटरनेशनल, इट्स फॉर हिज डोमेस्टिक मार्केट इज वेल। तो जब वो ट्वीट करता है तो यस आई थिंक उसको लाइक्स भी बहुत सारे मिलते हैं, तो उसके एक रियली फनी ट्वीट डाउन देयर अगर आप पढ़े तो जो लोग उसको कह रहे होते हैं एज सर सेड कि आप पहले मेक्सिको का वॉल की बनाए, तो आई थिंक उसमें कुछ इंटरनल पॉलिटिक्स भी है। बट यस ऑफकोर्स वो पाकिस्तान को एल्बो करना तो चाहता है, इट वॉन्ट्स टू गेट मैक्सिमम रूम बाय एल्बोइंग पाकिस्तान इन टू अ कॉर्नर, एंड वो जो थ्रेड फाइनेंशियल थ्रेड इसका लास्ट थ्रेड है ना, उसके बाद तो फिर इट्स ऑल इन अ बैटल ग्राउंड। सो टॉकिंग इन टर्म्स ऑफ द एड, आई थिंक एड से हमें कोई इतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। आई मीन हमारा जो एड है वो ऑलरेडी डिक्लाइन पे आ रहा है, जो 33 बिलियन का उन्होंने नंबर दिया हुआ है, आई थिंक हाफ ऑफ इट इज कोएलिशन सपोर्ट फंड जो कि उन्हीं के लॉजिस्टिक्स को संभालने में हमारा खर्चा हुआ था। हमने $40 बिलियन की सबमिशन कर रखी, वो तो काउंट ही नहीं करता। सो व्हाट वी आर सेइंग इज दैट वी डोंट नीड एड, बट यस वी डू नीड जो उनका इन्वेस्टर बेस है, जो FDIs है, वो चीजें तो डेफिनेटली शुड कीप ऑन। एक चीज यहां पे बड़ी सिग्निफिकेंट है, मे बी यू माइट हैव नोटिस्ड इट, कि जो ट्वीट्स ट्रंप ने ऊपर नीचे की, कल भी आज भी जो उसकी ट्वीट्स आई, उसमें मुसलसल तीनों मुसलमान ममालिक को शायद एक तरफ ये भी लगता है कि वो एग्रेशन नजर आता है जो सलामती काउंसिल में जो उसको फेस करना पड़ा पैलेस्टाइन की चुकी पर, पैलेस्टाइन ईरान एंड पाकिस्तान, फिर फॉरेन ऑफिस की उनकी स्टेटमेंट भी व्हाइट हाउस की आई कि जी हम आजादी को सपोर्ट करते हैं ईरान के अंदर, दैट क्लियरली फेस के एक अमेरिकन जनरेटेड एक सारा फिनोमिनन है जिसके ऊपर सारा काम हो रहा है। तो आपको लगता है कि वी शुड नॉट टेक इट दैट सीरियसली, एक्चुअली उसका वही नफरत और वही उसका मैनिफेस्टो है जो निकल के बाहर आ रहा है। ऑफ कोर्स, यानी कि आई टोटली एग्री विद यू, और उसमें ये जो मैनिफेस्टो की बात है ना, एक्चुअली अमेरिकन जो है अपने आप को इसराइल के फेवर में जाके आइसोलेशन में लेके जा रहा है पूरी नेशन को, और इस वक्त अमेरिकन जो है वो हू एंड क्राई कर रहे हैं उसके अगेंस्ट में बहुत कुछ बोला जा रहा है अमेरिकन सोसाइटी के अंदर, क्योंकि हमारे यहां से लॉबिंग स्ट्रांगली नहीं हो रही है जो पाकिस्तान को हाईलाइट कर सके, पाकिस्तानी नेशन के जो पॉजिटिव प्लस प्लस है वो बता सके। हम पाकिस्तानी जो है ना अमेरिकन के साथ में कोई हेट्रेट नहीं रखते, ये वहां से एक क्रिएट किया जाता है, और इसराइल मुझे बताइए कि हमने तो वजीरिस्तान में जाके ब्रिटिश और इंटरनेशनल मीडिया को क्रिकेट मैच करके दिखा दिया, हमने उनके साथियों से लेकर उनके सेनेटर्स को वजीरिस्तान की बाय एयर क्या बाय रोड सैर करवा दी, दैट्स व्हाट आर ISPR डेड ऑन रिकॉर्ड है ये, और वहां पे उनकी प्रेस टॉक्स करवा दी, इसलिए उन्होंने कहा कि नहीं ऑल सेट बड़ा जबरदस्त काम है। अब उसके बावजूद अगर आप नहीं मानते तो हम क्या करें? देखिए मैं आपको बताऊं कि ये जो सारी चीजें हो रही हैं एक सर्टन थिंक टैंक है यूएस का, हर जगह पे एक सर्टन वो कबूल कर होता है हर नेशन का, वो मासेस को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे होते, उनके अपने वेस्टेड इंटरेस्ट होते हैं। और इसके लिए मैं कहूंगा कि जो हमारा जो वेपन्स ऑफ की जो वहां की जो इंडस्ट्री है और जो वहां का जो कॉर्पोरेट सेक्टर है वो नहीं चाहता कि वर्ल्ड के अंदर पीस आए, इस तरफ कोई चीज देखते ही नहीं है। मैं जो अपनी तरफ से देखता हूं कि हमारी लॉबिंग जो है ना वीक है यूएस के साथ में, हमारी जो है ना बायोलैटरल कल्चर रिलेशनशिप के ऊपर हम कोई बात नहीं कर रहे हैं, और उसके ऊपर हमें फोकस करना चाहिए। हमें उन्होंने जब ये कहेंगे कि आपने हमारे लिए 5 साल का एक प्रेसिडेंट, आफ्टर 5 ईयर्स ही वॉन्ट बी ए प्रेसिडेंट, नेशंस में एग्जिस्ट करना है, हमने सेंचुरीज में जाना है, एक दिन की बात नहीं होती है, उसके लिए पेजेस के ऊपर टाइम चलता है। कोई बेवकूफी करने के लिए आपको 5 साल नहीं चाहिए होते हैं जो ट्रंप कर सकता है, नहीं कर सकता। मैं इसमें ऐड करूंगा कीड़ा कर बुरा प्लीज, देखिए आप 2002 से लेकर 2017 तक का डेटा उठाएं, पाकिस्तान के ऊपर कंपीट करना फैशन बन चुका है, खासकर अमेरिका से, वो सितंबर 11 से लेकर अब तक हर उसने उसको टैकल सही नहीं किया ना। उसमें क्या था कि हमारे यहाँ पे यहाँ पे रिलीजियस किया, जो बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट क्रिएट है हमने, टाइम हमारा खत्म हो गया, लेकिन मैं स्लाइटली डिसएग्री करूंगा इस बात से कि ठीक है हमें वो रिजल्ट्स नहीं मिले, लेकिन हमने अपनी एफर्ट्स तो भरपूर की, अब हमारी एफर्ट्स तो कोई सुनना ही नहीं चाहता, नहीं कोई बात नहीं करना चाहता, तो थैंक यू सो मच आमिर साहब, थैंक यू सो मच फैसल, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच डॉक्टर बिलाल, तीनों पार्टिसिपेंट्स का शुक्रिया। टाइम इज ऑलमोस्ट ओवर, यू कैन फाइंड मी ऑन ट्विटर बाय सर्चिंग इमरान एच वर्ल्ड, इस पर बात करते रहेंगे। अल्लाह हाफिज़।